હોય તો મજા પડી જાય પણ ગ

आज हम बहुत ही एक खास रेसिपी लेके आए हैं जो जिसका नाम है चिली मिली मंचूरियन। चिली मिली मंचूरियन। दर्शक मित्रों चिली मिली मंचूरियन शेफ ये रेसिपी की क्या खास है जैसा कि नाम से ही ये लग रहा है चिली मिली मीन्स इसमें जो आ, हम चिली मिक्स कर रहे हैं उसका एक तो कटिंग भी अलग है और इसका जो टेस्ट होगा ये भी अलग होगा ओके दर्शक मित्रों चिली मिली मंचूरियन एकदम डिलीशियस नाम और इंटरेस्टिंग नाम लागी रही तो आपने है तो चलो अपने रेसिपी शुरुआत करिए सबसे पहले हम शुरू करेंगे जो वेजिटेबल्स है उसको हम अच्छी तरह से धो लेंगे और okay. उसको हम ग्रेट कर लेंगे जैसा कि हमने ग्रेट कर रखा है ऑलरेडी ओके okay, और उसके लिए हमें कौन से कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए रेसिपी के लिए इसके लिए हमें कैबेज लेना होता है कैरेट लेना होता है फ्रेंच बीन्स लेना होता है और ये कॉलीफ्लावर लेना होता है इस सबको बराबर मात्रा में लेके और इसको हमें ग्रेट करना होता है या फाइन चॉप हम कर सकते हैं और उसके साथ हमने कौन से अलग अलग दूसरे इंग्रेडिएंट्स लिए हैं इसके साथ में जैसा कि ये सारे सॉस हैं जो ओरिएंटल सॉस हैं okay. लाइक दो तरह के चिली सॉस हैं, एक ग्रीन चिली सॉस है एक okay. रेड चिली सॉस है टोमेटो केचप है चिली पेस्ट है एंड ये ग्रीन चिली कट है ये कैप्सिकम है सोया सॉस है ये चॉप्ड अनियन चॉप जिंजर चॉप गार्लिक एंड सीजनिंग सॉल्ट ओके तो शुरू रेसिपी हम शुरू करते हैं तो ये जैसा कि सारे वेजिटेबल्स ग्रेट किया हुआ है अब कौन हम से, इसको वेजिटेबल्स इसमें कैबेज कॉलीफ्लावर कैरेट एंड फ्रेंच बीन्स होता है okay. जो हम सारे बराबर मात्रा में इसको हम ग्रेट करते हैं okay. ग्रेट करने के बाद क्योंकि इसमें एक्सेस वाटर होता है फिर हमें स्क्वीज करना होता है okay. तो स्क्वीज करने के पहले हम इसमें थोड़ा सॉल्ट ऐड करते हैं અર ફિર इसको स्क्वीज करते हैं जो एक्सेस वाटर होता है वो स्क्वीज हो जाता है okay. तो दर्शक मित्रों જે બધા વેજીટેબલ જે છે એને ખમડીને એની અંદર મીઠું નાખવાનું છે અને મીઠું નાખીને પાણી બધું નીચવી લેવાનું છે જેથી एकदम ડ્રાય થઈ જાય વેજીટેબલ્સ આપડા આવ इसमें हम થોડો ઓકે મીઠું નાખ્યું છે આપણે થોડું સિઝનિંગ ઓકે સિઝનિંગ મેં ડાલાય ये रेडीमेड सीजनिंग पाउडर आता है जो हम ओरिएंटल okay. कुजिन में यूज करते हैं ओके okay. ये व्हाइट पेपर पाउडर व्हाइट पेपर पाउडर ना आपने सफेद मरीनो पाउडर इसमें थोड़ा सा चटपटा करने के लिए हम okay. चिली पेस्ट ऐड करते हैं ओके okay. चिली पेस्ट कितना डालना है एज पर आवर टेस्ट अगर okay. ज्यादा स्पाइसी थोड़ा खाना है तो हम थोड़ा बढ़ा सकते हैं अगर कम खाना है तो हम कम ही रखेंगे इसको इस स्वाद मुजो आपरे एक चमची लाल मिर्चा नी पेस्ट राखीशो इसको हम मिक्स करेंगे ओके okay. इसमें थोड़ा सा चॉप कोरिएंडर ऐड okay. कर देंगे जैसा कि हमने कोरिएंडर ऐड कर दिया इसमें सारे सीजनिंग्स भी ऐड हो गया है okay. अब इसको हम बाइंडिंग के लिए एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे ओके okay. और एक चम्मच रिफाइंड फ्लोर ऐड करेंगे ओके okay, बाइंडिंग माटे आपरे कॉर्नफ्लोर समोसा अपना वड़ाई ने रेडी है हम आपने इन्हें फ्राई करी शु जैसा कि तेल हमारा गर्म हो चुका है अब okay. हम इसमें ये बॉल्स को डाल देंगे वन बाय वन करके डालेंगे okay. एक पछे एक आपने अपना मंचूरियन ना बॉल जो है नाखता जाए शु फ्राइंग के लिए शेफ हमने कौन सा ऑयल यूज किया है फ्राइंग के लिए हमने रिफाइंड ऑयल यूज किया है okay. ये बॉल डालते वक्त हमें क्या ध्यान में रखना है? सबसे पहले हमें ये ध्यान में रखना है कि ये बॉल आपस में ये चिपके नहीं okay. उसके लिए और फ्राई हो जाए तभी हमें करना है okay. अदरवाइज ये बॉल फट जाएगा तो दर्शक मित्रों तो खास ध्यान रखना एक वक्त फ्राइंग पेन में बोल ना वारी घड़े हलावा थोड़ा गोल्डन ब्राउन थी जाए पे हला एक चीज़ और इसमें ध्यान रखना है okay. कि जब भी हम बॉल फ्राई करते हैं तो तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए okay. क्योंकि ये स्लो हीट पे ही फ्राई होता है नहीं तो, नहीं तो इसका वेजिटेबल कच्चा रह जाएगा okay. दर्शक मित्रों खास ध्यान रखे कि आप तेल फ्राइंग मार्टे, गरम करे थोड़ू चिली सॉस ओके और एक नानी चमची आपरे ग्रीन चिली सॉस नाकिशु अब इसको हम मिक्स करेंगे ओके okay. और ये बधु आपरे मिक्स करीशु एक छोटा चम्मच सोया सॉस ओके okay. और एक नानी चमची आपरे सोया सॉस नाकिशु इसको हम थोड़ा सा स्लो करेंगे ओके okay. इसमें सीजनिंग ऐड करेंगे त्यार बाद आपरे मसाला ऐड करीशु

किसी भी सुपर मार्केट में आपको मिल जाएगा सीजनिंग पाउडर okay. पहले क्या होता था कि जो ओरिएंटल कुजिन में कुछ भी बनता था तो लोग एम यानी अजीनोमोटो यूज़ करते थे yes. तो जो होता है मोनोसोडियम ग्लूटोमेट जो हेल्थ के लिए बहुत ही डेंजर होता है okay. और हानिकारक होता है इसलिए अभी हमारे होटल होटल में भी बैन है okay. और हम भी यूज नहीं करते हैं तो उसके जगह पे अभी मार्केट में मिलता है सीजनिंग पाउडर जो बिल्कुल सुरक्षित है और हेल्थ बेनिफिशियल है तो दर्शक मित्रों ओरिएंटल क्यूजिन में तुम आजीना मोटा की जगह आ सीजनिंग पाउडर नाखी सको कि जो, जो हेल्थ मेटे फायदाकारक है इसमें एज पर टेस्ट हम टोमेटो केचप ऐड कर सकते हैं ओके। okay. अगर हमें थोड़ा सा स्वीटनेस लाना है okay. तब भी हम टोमेटो केचप यूज कर सकते हैं okay. एक बे चम्मच जितना आपने टोमेटो केचप नाखीशो अब जैसा कि हमारा सॉस रेडी है okay. अब इसमें हम मंचूरियन बॉल ऐड कर देंगे दर्शक मित्रों आपो सोस रेडी छे अने एमा आपणे मंचुरियन बोल नाखीशु अने हलावीशु इसको हम अच्छा से टॉस करेंगे ताकि ये okay. सॉस कोट हो जाए पूरी तरह से सारे रीते मिक्स करवानो है कि जेथी आपणो सॉस जे छे ए मंचूरियन मा कोट थई जाए इसमें हम कोरिएंडर लीव्स ऐड कर देंगे फ्रेशनेस माटे आपणे कोथमरी नाखीशु जैसा कि आपने देखा कि हमारा चिली मिली मंचूरियन रेडी हो चुका है अब इसका हम प्लेटिंग करेंगे रोहन मसालेदार बातों के शौकीन हैं। गौरव को तो मसालेदार पार्टीज अच्छी लगती है और मम्मी पापा <laughs> मसालेदार मूवीज के शौकीन हैं। पर जिन मसालों से हम सब खुश होते हैं वो है अदानी मसाले बेहतरीन रॉ मटेरियल से तैयार होते हैं अदानी होल मसाले ग्राउंड मसाले और ब्लेंडेड मसाले खाने में महक और स्वाद बढ़ाते हैं और तारीफ मुझे दिलाते हैं बेहतरीन मसाले मेरी मसालेदार फैमिली के लिए अदानी बेहतरीन मसाले सिंधु सुपर क्लीन जो रखे आपके पूरे घर को क्लीन टॉयलेट क्लीनर फ्लोर क्लीनर लॉन्ड्री डिटर्जेंट hand wash dish wash glass cleaner liquid blue इसमें हम थोड़ा सा रखेंगे ये अनियन फ्लावर है क्योंकि प्लेटिंग ऐसा होना चाहिए जो अट्रैक्टिव हो और देखने में अच्छा लगे जब भी हम किसी को सर्व करते हैं या घरों में भी बनाते हैं तो कुछ ऐसा प्लेटिंग होना चाहिए जो देखने में खूबसूरत लगे अब इसमें हम मंचूरियन सर्व करेंगे ये हमारा ड्राई मंचूरियन ड्राई चिली मिली मंचूरियन रेडी हो गया है और ये देखिए एक बाइट साइज है okay. इसमें थोड़ा हम धनिया भी गार्निश करेंगे कोरिएंडर की गार्निशिंग करीशू

तौ ग्राम एक चमची लीला मरचा कॉर्नफ्लार कोथमरी बेचमची रेड चिली सॉस एक चमची रेड चिली पेस्ट एक चमची ग्रीन चिली सॉस एक चमची सोया सॉस एक चमची मीठू स्वाद मुजब सफेद मरी पाउडर एक अर्धी नानी चमची तेल તડવા માટે ચીલી મીલી મંચુરિયન બનાવવા માટેની રીત એક બાઉલમાં ઝીણું સમારેલું ગાજર ફ્લાવર કોબીજ ફ્રેન્ચ બીન લઈ તેમાંથી વધારાનું પાણી હાથેથી કાઢી સાઈડમાં રાખો વેજીટેબલની અંદર સ્વાદ મુજબ મીઠું સફેદ મરીનો પાવડર રેડ ચીલી પેસ્ટ કોર્નફ્લાર રિફાઈન ફ્લોર નાખી મિક્સ કરી મંચુરિયનનો બોલ બનાવો હવે કઢાઈ લઈ તેમાં તેલ નાખી તેલને ગરમ થવા દો તેલ ગરમ થયા બાદ તેમાં મંચુરિયન બોલ નાખી ફ્રાય કરો હવે એક પેનમાં તેલ ગરમ કરી તેમાં લસણ આદુ લીલા મરચાં લીલી ડુંગળી નાખી બે મિનિટ માટે સાંતળો તેમાં કેપ્સિકમ ચીલી પેસ્ટ રેડ ચીલી સોસ એડ કરી કૂક થવા દો જરૂર લાગે તો પાણી નાખો है जो हम घरों में लेते हैं या कोई कोई भी बनाता है तो वो मिसमैच हो जाता है जिसकी वजह से ये हार्ड होता है सेकेंडली जब हम फ्राई करते हैं तो ऑयल का टेम्परेचर क्या है उस पर डिपेंड करता है तो हार्ड होने के जो चांसेस हैं वो या तो रिफाइंड फ्लोर ज़्यादा हो जाता है और कॉर्नफ्लावर ज़्यादा हो जाता है घरों में क्या करते हैं कि जैसे हम कॉर्नफ्लावर जो यूज करते हैं तो वो क्रिस्पनेस बढ़ाने के लिए करते हैं जो उसको हार्ड कर देता है થેન્ક યુ સો મચ શેફ આપને અમારી વીલસ કે એસી ચટપટી ચિલી મિલી મંચુરન ડિશ રેડી કરી થેન્ક યુ થેન્ક યુ સો મચ દર્શક મિત્રો તમે નોંધ કરી લીધી હશે તો આવી ઓનાવી ચટપટી અને ચિલી મિલી રેસિપીસ બનાવવા માટે તમે જોતા રહો ગોપાલ નામકિન પ્રેઝન્ટ્સ અબ તક રિલીશિયસ રસ્થાન સ્પોન્સર બાય શ્રીમતીજી પ્રોડક્ટ સ્પોન્સર ઉમિયા ચા એડવર્ટાઇઝમેન્ટ સ્પોન્સર આટમીઓ ડેન્ટલ ક્લિનિક सिंधु सुपर क्लीन टैन स्टे पुडी स्टेल